राम राम भाई लाओ तो आज जा रहा हूँ तो अपना मिस्त्री के पास बक्कर लेवा। तो ट्रैक्टर की चाबी ले मुँह आ गयो ट्रैक्टर के पास। और एक ट्रॉली 15 पे मैंने ट्रॉली ली और फिर एक टॉप लेन लगा ली भाई लाओ मैंने टॉप लेन लगा मुँह चाल पड़ी मिस्त्री के पास क्योंकि वहाँ से बक्कर ले रहा हूँ। रास्ता पहुँच गयो तो दुकान भाग्यो भाई लाओ तो फिर मैंने ये प्लेट वेल्डिंग कराई बुल्ट गट गया था तो बुल्ट ले रहा हो। तो मैं भाई लाओ माने प्लेट लगा लो पूरे एकदम फिट कर दी। फिर आगे मुँह गन्ना तो सही ब्लॉग देख भाग लेकर मतलब फॉलो करो सब्सक्राइबर करो तो मला नेक्स्ट ब्लॉग।